अगर आपके एम्पलीफायर में से भी ऐसी हमिंग आ रही है तो इसको 2 मिनट में ठीक कर सकते हैं। नंबर 1, जो ये वायर यूज कर रखी है इसको हटा करके शील्ड वायर का यूज करना है। इस कनेक्टर को बिल्कुल भी यूज नहीं करना है वरना ऐसी हमिंग देखने को मिलेगी। प्रीएम्प को अवॉइड करो और इसकी जगह पर कोई अच्छा प्रीएम्प यूज करो। नंबर 3, इस सस्ते मॉड्यूल का यूज बिल्कुल भी मत करो, इस चिप का यूज करो, डेफिनेटली आपकी हमिंग खत्म हो जाएगी। प्रो टिप और दे देता हूँ, जो अपने ट्रांसफार्मर के वायर्स होते हैं इनको डिसोल्डरिंग करके अच्छे से सोल्डरिंग करो और आपकी हमिंग 0 हो जाएगी। सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और वीडियोस देखने के लिए।